जग चतुर सियाणा भरम भुलाणा नाओ पंडित पढ़ै कावारी। जिहड़ा बंदा माया दी भटकना विच पै के जीवन राह तों खुंझिया जा रहा है उही जगत विच चतुर अते सियाणा मन्निया जांदा है। पढ़दे हन माया कबाण वाली मूर्खां दी विद्या पर अपना नाम सदांदे हन पंडित। ना ओ विसार है वेद संभालहे बिख भूले लेखारी। ये पंडित प्रभु का नाम भुला देंदे हन अते अपने वल्लों वेद आदिक धर्म पुस्तकां नूं संभाल रहे हन। ये विद्वान आत्मक जीवन की मौत लियाण वाली माया दे जहर विच भुले पे हन। कलर खेती तरवर कंठे बागा पहरै कजल चरै। कलर विच खेती बीज के फसल दी आस व्यर्थ है। दरिया कंडे उगे हुए रुखां नूं आसरा बनाना भुल है। जिथे कालख उड़ उड़ के पैंदी होवे उत्थे जेड़े बंदे चिट्टे कपड़े पहनदे हन अते उन्हां उत्ते कालख ना लगन दी आस रखदे हन उह भुले होए हन। इहो संसार तिसै की कोठी जो पैसै सो गर्व जरै। इस तरह यह जगत तृष्णा की कोठी है। इस विच जेड़ा फस जांदा है वह निकल नहीं सकता। वह अहंकार विच गर्क हुंदा है। उसका आत्मक जीवन तृष्णा अग विच सड़ जांदा है। रयत राजे कहा सबाए दुहु अंतर सो जासी। राजे अते राजियां दी प्रजा ये सब किथे हन। सब आपो अपनी वारी कूच कर जांदे हन। इस दुनिया विच जो जमदा है वह अंत इत्थों चले जांदा है। पर माया दी तृष्णा विच फस के जन्म मरण दा गेड़ भी सहेड़ लैंदा है। कहत नानक गुरु सच्चे की पौड़ी रहसी अलख निवासी। धन गुरु नानक देव जी आखते हैं कि जेड़ा मनुख अपुल गुरु की पौड़ी का आसरा लैंदा है भाव जो नाम सिमरता है अते सिमरन की पौड़ी दे राही अलख प्रभु के चरणों विच सुरत जोड़ी रखता है वह अटल आत्मक जीवन वाला बन जाता है। मारू महला तीजा घर पंजवा अष्टपदी। ये अठ पद्या वाली बाणी राग मारू दे पंजवें घर विच उचारण कीती हुई धन गुरु अमरदास जी दी है। एक ओंकार सतगुर प्रसाद। परमात्मा एक है अते सतगुरु दी कृपा दे नाल मिलदा है जिसनों प्रेम मन वसाए। परमात्मा जिस मनुख दे मन विच अपना प्यार वसांदा है साचै शब्द सहज सुभाए। ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸਦਾ ਸਿਰ ਸਿਫ਼ ਸਲਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਜੁੜਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਤਮਕ ਅਡੋਲਤਾ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਭੂ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਚੋਭ ਦਾ ਇਹੀ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਇਹਾ ਵੇਦਨ ਸੋਈ ਜਾਣੈ ਅਵਰ ਕਿਆ ਜਾਣੈ ਕਾਰੀ ਜੀਓ। ਉਹੀ ਮਨੁੱਖ ਇਸ ਚੋਭ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਮਨੁੱਖ ਜਿਸਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਚੋਭ ਨਹੀਂ ਹੈ इस चोब का इलाज नहीं जानता। आपे मेले आप मिलाए। परमात्मा आप जीवां नूं अपने चरणां नाल जोड़दा है आप ही मिलांदा है। अपना प्यार आपे लाए। जीव दे हिरदे विच अपना प्यार परमात्मा आप ही पैदा करता है। प्रेम की सार सोई जाणै जिसनों नदर तुम्हारी जियो। रहाओ हे वाहिगुरू तेरे प्यार दी कदर भी ओही जीव जान सकता है जिस उत्ते तेरी मेहर दी निगाह हुंदी है। दिब दृष्ट जागै भरम चुकाए। जिस मनुख दे मन विच परमात्मा अपना प्यार वसांदा है उस दे अंदर आत्मक जीवन दा चानण देण वाली निगाह जाग पैंदी है अते ओ निगाह उसदी भटकना दूर कर देंदी है। गुरप्रसाद परम पद पाए। गुरु की कृपा नाल ओह मनुख सब तो उच्चा आत्मक जीवन का दर्जा प्राप्त कर लैंदा है। सो जोगी यह जुगत पछाणै गुर कै शब्द विचारी जियो। जेड़ा मनुख इस जुगत नूं समझ लैंदा है ओह सही अर्थां विच जोगी है। गुरु दे शब्द की बरकत नाल ओह उच्चे जीवन की सूझ वाला हो जाता है। संजोगी धन पिर मेला होवै।
चंगे भागां नाल जिस जीव इस्त्री दा प्रभुपति नाल मिलाप हो जांदा है। गुरमत विच्चों दुरमत खोवे, ओ गुरु दी मत उत्ते तुर के अपने अंदरों खोटी मत नास कर देंदी है। रंग स्यों नित रलियां माणे अपने कंत प्यारी जियो, ओ प्रेम दा सदका प्रभुपति नाल आत्मक मिलाप दा आनंद माणदी है। ओ अपने प्रभुपति दी लाडली बन जांदी है। सतगुरु बाजो वैद ना कोई, प्रेम दी चोब दा इलाज करन वाला हकीम गुरु तो बिना होर कोई नहीं है। आपे आप निरंजन सोई, जिसदा इलाज गुरु कर देंदा है उसनों ए दिस पैंदा है कि ओ निरले परमात्मा आप ही आप हर थां मौजूद है। सतगुरु मिलिए मरै मंदा, होवै ज्ञान बिचारी जियो, जे गुरु मिल पे ता मनुख दे अंदरों भैड़ मिट जांदा है। मनुख उच्चे आत्मक जीवन दी विचार करन जोगा हो जांदा है। एहो शब्द सार जिसनों लाए, हे भाई गुरु दा ए श्रेष्ठ शब्द जिस दे हिरदे विच परमात्मा वसा देंदा है। गुरमुख तृष्णा भूख गवाई, उसनों गुरु दी शरण पा के उस दे अंदरों माया दी तृष्णा माया दी भुख दूर कर देंदा है। आपन लिया किछु ना पाईऐ कर किरपा कल तारी जी, अपनी अकल दे जोर आत्मक जीवन दा कुछ भी हासिल नहीं कर सकीदा। परमात्मा आप ही मेहर करके ए सत्ता मनुख दे अंदर पांदा है। आगम निगम सतगुरु दिखाया, हे जोगी ए निश्चा के आपन तारी जियो यही है, साडे वास्ते आगम निगम है। कर किरपा अपने कर आया, प्रभु ने किरपा करके गुरु दे राही जिस मनुख नू ए आगम निगम विखा दिता, ओ मनुख अपने असल घर विच आ टिकदा है। अंजन माहे निरंजन जाता जिनको नदर तुम्हारी जियो, हे परमात्मा जिन्हां उत्ते तेरी मेहर दी निगाह हुंदी है ओ मनुख इस माया दे पसारे विच तेनों निर्लेप नूं वसदा पछाण लैंदे हन। गुरमुख होवै सो तत पाए, जिहड़ा मनुख गुरु दे सन्मुख हुंदा है ओ ए असलीयत लब लैंदा है। अपना आप विचों गवाए, ओ मनुख अपने अंदरों आपा भाव दूर कर देंदा है। सतगुरु बाजो सब धंद कमावै, वेखो मन विचारी जी, अपने मन विच विचार करके वेख लै कि गुरु दी शरण पैन तो बिना हरेक जी माया दे मोह विच फसाण वाली दौड़ भज ही कर रहा है। एक भरम भूले फिर है अहंकारी, कई ऐसे हन जो भुलेखे विच पै के कुराहे पे होए अपने इस गलत त्याग ते ही मान करदे फिरदे हन। एक ना गुरमुख हो मैं मारी, कई ऐसे हन जिन्हां ने गुरु दी शरण पै के अपने अंदरों हो मैं दूर कर ली है। सच्चा शब्द रत्ते बैरागी, होर भरम भूले गावारी जियो, असल बैरागी ओ हन जिहड़े सदा थिर प्रभु दी सिफसला दी बाणी विच रंगे होए हन। बाकी दे मूरख अपने त्याग दे भुलेखे विच कुराहे पे होए हन। गुरमुख जिन्नी नाम ना पाया, जिन्हां मनुखां ने गुरु दी शरण पै के परमात्मा दा नाम प्राप्त नहीं कीता, मनमुख बिरथा जन्म गवाया, उन्हां मन दे मुरीदां ने अपनी जिंदगी व्यर्थ गवा ली है। अग्गै विण नावै को बेली नाही, बूझै गुर बिचारी जियो, परलोक विच प्रभु दे नाम तो बिना होर कोई सहाई नहीं है। पर इस गल नूं गुरु दे शब्द दी विचार दे राही ही कोई विरला मनुख समझदा है। अमृत नाम सदा सुखदाता, हे नानक तेरा आत्मक जीवन देन वाला नाम सदा आनंद देन वाला है। गुरपूरै जुग चारे जाता, सदा तो पूरे गुरु दे राही ही तेरे इस नाम नाल सांझ पैंदी आ रही है। जिस तू देवे सोई पाए, नानक तत बिचारी जियो,
हे नानक आख, हे प्रभु, ओही मनुख तेरा नाम प्राप्त करता है जिसनु तू आप ये दात देंदा है। ओही मनुख असल जीवन भेद न समझन जोगा हुंदा है। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।